नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल टेक्निकल हरीश पे और फिर से एक वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम फिर से एक बजट पीसी बिल्ड करने वाले हैं जो कि AMD एथलॉन के साथ में बिल्ड करेंगे। अभी इसका प्राइस चल रहा है लगभग 5800 रुपये और हो सकता है अभी एक दो दिन में जब इसका जो सेल स्टार्ट हो जाएगी हो सकता है उसमें और कम हो जाए। बट ये काफ़ी अच्छा बजट प्रोसेसर है। अगर आपको बजट पीसी बिल्ड करना है तो 2 कोर 4 थ्रेड्स वाला एक प्रोसेसर है और इसकी जो क्लॉक स्पीड है 3.5 गीगाहर्ट्ज़। इसको आप बाद में ओवर क्लॉक भी कर सकते हो। और जहाँ तक बात करें TDP की तो 35 वाट इसकी TDP है। और बात करें इसकी वारंटी की तो 3 ईयर वारंटी के साथ ये आता है। तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छा बजट प्रोसेसर है। तो ये जो मैं प्राइस आपको बता रहा हूँ वो बता रहा हूँ अमेजन के। तो अमेजन पे आप चेकआउट कर सकते हैं कि 5800 रुपये प्राइस अभी चल रहा है और हो सकता है एक दो दिन में ये प्राइस डाउन भी हो सकता है। तो अगर आप एक बजट पीसी बिल्ड करना चाह रहे हैं तो डेफिनेटली अभी बिल्ड कर सकते हैं। और रिकमेंड करूंगा मैं आप लोगों से एक बार आप ऑफलाइन मार्केट में भी जाकर ट्राई कर सकते हैं इसका प्राइस क्या होने वाला है और डेफिनेटली आपको फ़ायदा ही होगा। और मुझे अनुमान है कि इसका जो प्राइस अगर ऑनलाइन पे 5800 रुपये है तो डेफिनेटली ऑफलाइन मार्केट में इसका प्राइस लगभग 5400, 5500 या 5300 भी आपको देखने को मिल जाएगा। अभी आप गूगल पे सर्च करोगे तो गूगल पे बहुत सारी वेबसाइट ऐसी भी हैं जो लगभग 5000, 5100, 5200 में भी ये प्रोसेसर प्रोवाइड करा रही हैं, बट वो ट्रस्टेड नहीं है। तो आप ट्रस्टेड वेबसाइट से ही इसको परचेस करिए। तो ये हमारा हो गया प्रोसेसर। तो ये काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, बजट प्रोसेसर है। डेफिनेटली आपको काफ़ी मज़ा आएगा जब आप इसको परचेस करेंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट की। तो नेक्स्ट पार्ट है हमारा मदरबोर्ड। तो फ्रेंड, मदरबोर्ड जो लिया है हमने लिया आसूस की तरफ से प्राइम A30MK। तो इसका प्राइस लगभग है 4940 और आप चाहो तो एक बार ऑफलाइन मार्केट में भी देख लेना। तो ये आसूस काफ़ी अच्छा ब्रांड है, आप लोगों को पता ही DDR4 रैम को सपोर्ट करता है। तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छी बात है। और इसमें आप देखोगे तो बहुत सारे फीचर्स आपको इंक्लूडेड मिल जाएंगे। USB 3.0 का भी सपोर्ट है, BG पोर्ट भी आपको मिल जाएगा। तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छा है। और रैम की बात करें तो 32 GB रैम को सपोर्ट करता है। डेफिनेटली काफ़ी अच्छा बजट मदरबोर्ड है। तो डेफिनेटली आप इसके साथ जा सकते हो। आप चाहो तो किसी और के साथ भी जा सकते हो, बट मैं कंसीडर इसी को कर रहा हूँ। तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है। ये 3 ईयर वारंटी के साथ आता है। चलिए बढ़ते हैं अगले पार्ट्स की। तो अगला पार्ट्स है हमारा रैम। तो रैम हमने लिया है क्रूसेल कंपनी का जो कि प्राइस में पड़ा है 3270 और ये 8 GB रैम है। तो 8 GB रैम काफ़ी सफिशेंट है हमारे बजट पीसी के हिसाब से। तो डेफिनेटली ये भी काफ़ी अच्छी डील हमें मिल जाएगी या हम कह सकते हैं। तो मेमोरी स्पीड की बात करें तो 3000 मेगाहर्ट्ज़ की इसकी स्पीड है और डेटा ट्रांसफ़र स्पीड है 3200 मेगाहर्ट्ज़ पर सेकंड। तो डेफिनेटली ये डील भी काफ़ी अच्छी है हमारे लिए, क्योंकि हम एक बजट पीसी बिल्ड कर रहे हैं। तो बजट पीसी के अंदर 8 GB रैम काफ़ी सफिशेंट होती है। तो डेफिनेटली आप इसके साथ जा सकते हो। तो इसका प्राइस अभी 3270 है अमेजन पे और आप चाहो तो एक बार ऑफलाइन मार्केट में भी देख सकते हो। तो अगर देखिए आपका बजट थोड़ा अगर ज़्यादा हो रहा है तो आप 4 GB के साथ भी जा सकते हो, क्योंकि DDR4 रैम है तो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इसमें यूज़ हो रही है। बट मैं इसी के साथ कंसीडर कर रहा हूँ क्योंकि हमें इतना तो चाहिए ही अगर आप एक बजट पीसी बना रहे हो तो। चलिए बढ़ते हैं अगले पार्ट्स की ओर। तो अगला पार्ट्स है हमारा मेमोरी यानी हार्ड डिस्क। तो हार्ड डिस्क यहाँ हमने लिया है कांस्टेंट कंपनी का 500 GB, क्योंकि हम SSD नहीं ले सकते क्योंकि बजट पीसी बना रहे हैं। अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा हो जाता है तो आप ले सकते हो उसको SSD को, बट मैंने बजट को ध्यान में रखते हुए यहाँ कांस्टेंट कंपनी की 500 GB की हार्ड डिस्क को सेलेक्ट किया है, जिसका प्राइस है 1400 रुपये। ये जो सारे प्राइस मैं आपको बता रहा हूँ वो अमेजन से देख के बता रहा हूँ। आप चाहो तो ऑफलाइन मार्केट में भी देख लेना या फिर एक दो दिन रुक जाइए, जो सेल स्टार्ट होने वाली है वहाँ आपको हो सकता है इनका प्राइस कम देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली 500 जो GB की हार्ड डिस्क है वो भी हमारे लिए काफ़ी सफिशेंट है। हमारा डाटा काफ़ी स्टोर हो उसमें हो सकता है। आप चाहो तो 1 TB की हार्ड डिस्क भी ले सकते हो। अगर आपका बजट काफ़ी लो है तो आप 250 की भी ले सकते हो। बट आपको एक बेटर परफॉर्मेंस चाहिए तो आप SSD के साथ जा सकते हैं। तो डेफिनेटली SSD काफ़ी अच्छा विकल्प होगा आप लोगों के अगर आप एक अच्छा पीसी बिल्ड करना चाहते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले पार्ट्स की ओर। तो अगला पार्ट्स है हमारा कैबिनेट। देखिए कैबिनेट की बात करूँ तो ये जो कैबिनेट आपको दिख रहा है जो फ्रंटेक कंपनी का, ये 1200 रुपये का कैबिनेट है अमेजन पर, बट विदाउट SMPS है। तो यानी SMPS आपको अलग से लेना पड़ेगा। तो मैं आपको सलाह दूंगा कि आप एक ऑफलाइन मार्केट में जाइए किसी भी शॉपकीपर से और वो कैबिनेट ले लीजिए जिसमें कि SMPS इंक्लूडेड हो। वो 1500 रुपये के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा। तो वो डील काफ़ी अच्छी रहेगी, बजाय आप ऑनलाइन परचेस करिए। तो डेफिनेटली इन सारे पार्ट्स को खरीद के आप एक अच्छा पीसी बिल्ड कर पाएंगे और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इस पीसी के थ्रू आपको मिलेगी और आपको लगेगा कि डेफिनेटली काफ़ी अच्छा पीसी आपने बिल्ड किया है। तो बात करें इसके पूरे टोटल प्राइस की, तो टोटल प्राइस भी हमारे बजट के अनुसार ही पड़ा है। चाहे हमने मदरबोर्ड लिया हो, चाहे प्रोसेसर लिया हो, चाहे रैम लिया हो और चाहे हार्ड डिस्क का यूज किया हो।
तो ये जो पीसी हमने बिल्ड किया है वो काफ़ी अच्छा है और हमारा बजट पीसी ही हम इसको कह सकते हैं, क्योंकि इसका जो टोटल प्राइस है वो लगभग हमें पड़ा है 16,000 रुपये के आसपास। तो डेफिनेटली 16,000 रुपये के आसपास में जो बजट पीसी हमारा बिल्ड किया वो काफ़ी अच्छा है और बजट फ्रेंडली भी हम कह सकते हैं। और आप एक बार ऑफलाइन मार्केट में जाएंगे, सारे पार्ट्स को कलेक्ट करेंगे तो डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ अंतर देखने को मिल जाएगा। और मैं यकीन दिला रहा हूँ आप लोगों को, डेफिनेटली आपको फ़ायदा ही होगा अगर आप ऑफलाइन मार्केट से परचेज करते हैं तो फ्रेंड वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। थैंक यू।